रोटियां देगा। अरे जल्दी खाओ ना, पापा पास क्या कर रही हो? पूरा अंदर में क्या कर रही हो? क्या कर रही? अरे छोड़ो, इसे खाओ। संजू खिलाओ जल्दी। अरे क्या कर रही हो? परेशान करके रखती है। अरे छोड़ो ना। अरे क्या कर रही हो? अरे बोलो ना, क्या कर रही? तो उधर क्या करती है? क्या वो टुकटुक? नहीं, ये संजी नहीं आ रहा था। रोटी खिलाओ, रोटी खिलाओ। ए संजी, क्या रोटी आ रहा? हैंड में लो, खिलाओ। हैंड में ले लो। संजू को इधर बुलाओ, इधर बुलाओ। ए संजी, संजी। अरे गाना में चल गए। क्या कर रही टुकटुक? और रोटी मांग के ले। ओ लड़की,